लोग सोच रहे होंगे ना हम रेडी शेडी होके और गड्डी में बैठ के कहाँ जा रहे हैं, तो चलो आप लोग को भी बता देते हैं। कोलकाता का फेमस दुर्गा पूजा घूमने के बाद हम लोग निकल जाते हैं अपने गाँव के लिए। इसमें हम लोग गड्डी में बैठ के पहुँच जाते हैं जल्दी से स्टेशन। जैसे कि आप लोग को पता है गाइस, इंडियन फैमिली 1 घंटा पहले स्टेशन पे पहुँच जाते हैं और फिर ट्रेन आने के बाद फटाक से अपना सीट कब्जा करके बैठ जाते हैं और फिर गर्मी लगने के कारण फ्रूटी पी लेते हैं। ट्रेन से मजेदार व्यू लेते हुए हम चल देते हैं अपने गाँव की तरफ और फिर फाइनली गाइस हम बिहार पहुँच जाते हैं और यहाँ से एक ऑटो करके हम निकल जाते हैं अपने घर की तरफ और रात को 2 बजे हम घर पहुँच जाते हैं।